I shall be talking about cough. Cough is a very important thing to discuss. क्यों? क्योंकि मैक्सिमम रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जो रहती हैं वो कफ से रिलेटेड रहती हैं कि डॉक्टर साहब मुझे ड्राई कफ है, डॉक्टर साहब मेरे को पहले ड्राई कफ था, फिर मुझे वेट कफ हुआ, डॉक्टर साहब मुझे वेट कफ ही है. प्रॉब्लम इज कफ इज वेरी मच अलार्मिंग व्हेन सिम्टम मोर देन 2 वीक्स रहते हैं, बिकॉज आवर थिंकिंग रिवॉल्व्स अराउंड टीबी, बिकॉज इफ आवर कफ सिम्टम्स इज प्रोलॉन्गिंग मोर देन 2 वीक्स. सो भारत सरकार ने RNTCP टीबी प्रोग्राम सभी ने यही बताया है कि अगर हमारे सिम्टम्स 2 हफ्ते से ज़्यादा रहते हैं तो टीबी का सिम्टम हो सकता है. बट इफ़ वी आर स्टेइंग इन हाई पोल्यूटेड जोन सिटीज़ लाइक दिल्ली, NCR और दिस, तो अगर हमें नॉर्मल अमाउंट ऑफ कफ हुआ है, जो कि हो सकता है क्योंकि हम ऑफिस ही जाते हैं, नॉर्मली हम कहीं बाहर जाते हैं, तो हमें नॉर्मल कफ हो जाता है. सो नॉर्मल काइंड ऑफ कफ तो वो हमें भी होता है, पर उस कफ में कभी भी वी नीड नॉट टू टेक एंटीबायोटिक्स. एंटीबायोटिक्स का लेना, मेडिकल शॉप पे जाके एजिथ्रोमाइसिन ले लिया, ऑगमेंटिन ले लिया, मैक्सिमम दिस काइंड ऑफ एंटीबायोटिक कफ के अंदर इंडिकेटेड नहीं होती. बिकॉज वो कफ क्यों होता है? जब भी हम इनहेल करते हैं डस्ट एयर को, सो हमें खांसी आती है. टू मेक एनकाउंटर कि हम वो खांसी अंदर ना जाए, वो डस्ट अंदर ना जाए, इसलिए हम कफ आउट करते हैं. क्यों? क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम होता है, ये हमारे जितने भी डिफेंस मैकेनिज्म होते हैं नोज और नेजोफेरिंग्स के अंदर, कि हमारे बॉडी हिमोस्टेसिस बनाने के लिए कि कभी भी हम इसको इनहेल करें. सो व्हेनेवर वी डेवलप दिस काइंड ऑफ इनहेलेशन ऑफ डस्ट एयर, सो हम तभी कफ आउट करके उसको निकाल दें. Sometime 90% of that dust we remove through violent coughing. 10% हम नहीं निकाल पाते because it get deposit deep into the lungs. पर we need not to worry about that. जो नॉर्मल नुस्खे हम यूज़ करते हैं, लाइकवाइज स्टीम लेना, स्टीम इज़ वेरी मच इम्पोर्टेंट. स्टीम लेना, कोई भी एंटी एलर्जिक या एंटी हिस्टामिनिक लेना, और कितने भी होम रेमेडीज लेना. सो अराउंड 80-90% कफ उससे ठीक रहते हैं और हो भी जाते हैं. बट प्रॉब्लम ये रहती है जब हम हाई इंटेंसिटी या वर्कआउट जैसे किया हो, या हम एज ग्रुप काफ़ी ज़्यादा है और हमें इंक्रीज एक्सपोजर हो गया है उसी डस्ट का. सो अगर हमारे सिम्टम ऑफ कफ 2 और 3 डेज से इंक्रीज रहने लगे, हमें लगे कि कफ नॉर्मल ये रेमेडीज जो हमने बताई उसको लेने के बाद भी नहीं जाता है, 5 दिन हो गए हमने सब रेमेडीज ले ली हैं फिर भी हमारा कफ नहीं जाता है, सो देन वी हैव टू सी एंड गो टू ए डॉक्टर. बिकॉज द थिंग इज मोर देन 5 days ऑफ कफ इज समटाइम सिम्टोमेटिक, बिकॉज इट माइट इंक्रीज हो सकता है. तो सिम्टम्स ऑफ कफ, किसी को ड्राई हो सकता है. ड्राई कफ मोस्टली रिलेटेड टू अपर एयरवे, जितने भी हमारे नेजोफेरिंग्स हैं, सो नोज है, साइनस है, दिस ऑल कोज ड्राई काइंड ऑफ कफ. बिकॉज हम जो भी इनहेल करते हैं, एज आई वाज टेलिंग, कि हम उसको निकालना चाहते हैं. सो ड्राई कफ आर मोस्टली रिलेटेड टू अपर रेस्पिरेटरी काइंड ऑफ प्रॉब्लम. सो पेशेंट्स हमारे पास आते हैं, पेशेंट्स को प्रॉब्लम मैक्सिमम अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम रिलेटेड रहती है, जो ड्राई काइंड ऑफ कफ रहते हैं. जब वेट कफ होता है वो भी अपर रेस्पिरेटरी काइंड ऑफ प्रॉब्लम में हो सकता है, बट primarily usually if it is a lower kind of respiratory problem, जैसे कि lungs, lower respiratory lungs, तो उसके अंदर हमें कफ के साथ में दूसरे सिम्टम भी होंगे, जैसे कि हमें फीवर आएगा, येलो काइंड ऑफ कफ आएगा, हमारे सांस लेने में हमें प्रॉब्लम आएगी, जिसको हम मेडिकल भाषा में निमोनिया बोलते हैं. सो रेस्पिरेटरी सिस्टम कि जो भी इन्फेक्शंस हैं उसको 2 भाग में डिवाइड किया गया है, जिसको अपर रेस्पिरेटरी काइंड ऑफ इन्फेक्शन बोलते हैं और लोअर रेस्पिरेटरी काइंड ऑफ इन्फेक्शन बोलते हैं. अपर रेस्पिरेटरी काइंड ऑफ इन्फेक्शन maximum can be managed at home, need not to go to doctors. But if our symptoms are more than 5 days or 7 days, we keep on taking घर के remedies और वो, उसमें फिर हमें concerning रहता है. Then we can go to a doctor and show to them कि डॉक्टर साहब मुझे ये प्रॉब्लम है, and we can treat it also. अगर लोअर रेस्पिरेटरी काइंड ऑफ प्रॉब्लम सिंस द डे 1 है कि हमें ब्रीदिंग डिफिकल्टी है, कफ है, ब्रेथलेस है कि डॉक्टर साहब सांस ही नहीं लिया जा रहा, सो हम ये होम रेमेडीज ट्रीटमेंट घर पे नहीं ले तो बेहतर रहेगा. बिकॉज लोअर रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स घर पे ठीक नहीं रहती है. सो इमीडिएटली वी हैव टू गो टू ए डॉक्टर एंड सी एंड कंसल्ट देयर ओनली, क्योंकि जितना जल्दी हम उसका निवारण करेंगे जल्दी ही उसका ट्रीटमेंट भी अच्छा रहता है.